जिंदगी का असली सुख दौलत में नहीं, बल्कि अच्छे कर्मों में छिपा होता है। धन तो एक दिन छिन जाता है, मगर नेक कामों की पहचान रह जाती है। जो दूसरों के लिए दीप जलाते हैं, उनका जीवन खुद रोशन हो जाता है। रोशन तुम्ही से दुनिया, रौनक तुम्ही जहां की, फूलों में पड़ने वाली रानी हो गुलसिता की। सलामत रहो, सलामत